हेलो एवरीवन, मैं नीलोफर लाखी अंकलेश्वर से। आप देख रहे हो मैं यहाँ शॉपरेल का फाउंडेशन शेड नंबर 3 एंड 6 मिक्स करके यूज़ कर रही हूँ। मैं ऑल ओवर फेस पर ब्यूटीलिशियस के फाउंडेशन ब्रश की हेल्प से एप्लीकेशन कर रही हूँ। यहाँ स्किन में ड्राइनेस लगने की वजह से मैं जस्ट गोल्ड का मिस्ट एंड फिक्स भी यूज़ कर रही हूँ, जो हाइड्रेशन को मेंटेन करने में मुझे बहुत ही हेल्प करेगा। मैं डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से पूरे फेस पर फाउंडेशन को डैबिंग टेक्निक और थ्रू एंड फ्रो टेक्निक से ब्लेंड कर रही हूँ। मैं बिल्कुल भी प्रेशर नहीं दे रही हूँ और ना ही मैं ड्रैग कर रही हूँ। ऐसे ही बहुत सारे टिप्स और हैक्स जानने के लिए हमें फॉलो कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू वेरी मच।